إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل زلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بعد أن أقول أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك علما نافعا، اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، اللهم إني أعوذ بك من عمل الرياء. تمام قسم کی تعریف، کبریائی اور بڑائی اللہ رب العزت کے لیے لائق و زیبا ہے، جو اس کائنات کا اور ہم سب کا خالق و خلاق ہے، مالک ہے اور پالنہار ہے، اور لاکھوں نہیں کروڑوں درود و سلام بھیجتے ہیں ہم تمام انبیاء اکرام پر، اور خصوصاً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی نبینا محمد وعلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی علی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم انک حمید مجید. جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہم چند نشستوں سے اس بات کو بیان کر رہے ہیں کہ علم کے اصول کیا ہے، یا بالفاظ دیگر علم حاصل کرنے کے اصول کیا ہے. دیکھیے، جیسا میں نے آپ کے سامنے پچھلے درس میں بھی یہ بات ذکر کی تھی کہ اگر ہم چاہتے ہیں تو آسانی سے نواقص الاسلام کی شرح شروع کر سکتے تھے، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں جو بھی نواقص ہیں. یہاں پر یہاں ایک بات یہ بھی ضمناً عرض کروں، بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ نواقص صرف 10 ہے، نہیں، اگر آپ فقہا کی کتابیں اٹھا کر دیکھیں تو اس کی تعداد 400 سے بھی زائد ہے. یعنی 400 ایسے افعال ہے یا 400 ایسے اعمال ہے کہ جن کا مرتکب کرنے والا شریعت سے، دین و ملت سے خارج ہو جاتا ہے. بہرحال یہاں پر یہ بھی بات یاد رکھنی چاہیے کہ اس کے بھی بعض موانع ہیں کہ اگر وہ کرتا ہے تو دیکھا جائے گا کہ وہ سرکمسٹانسز کیا ہے، کیا وہ پورا کرائیٹیریا یا جسے ہم انگلش میں کہتے ہیں ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا، وہ پورا اترتا ہے تبھی ہم اس کو کافر کہیں گے، محض وہ عمل کرنے سے اس کو ہم کافر نہیں کہیں گے. شرائط دیکھے جائیں گے، جو اہل علم کا کام ہے، جس کو ہم اگلے دروس میں تفصیل سے سمجھیں گے. تو بات یہ عرض کر رہا تھا کہ اگر ہم چاہتے تو فوری طور پر نواقض الاسلام کی شرح شروع کر دیتے، لیکن نہیں ساتھیوں، میں آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی کتاب اگر آپ کے ہاتھ میں ہو تو پہلی چیز یہ سمجھنا چاہیے کہ منہج کیا ہو، یا بالفاظ دیگر کتاب پڑھنے کا طریقہ ہوتا ہے، کتاب پڑھنے کے بعد اصول ہوتے ہیں، یہ بات سمجھے آپ. تو یہی وجہ ہے پہلے ہم نے آپ کے سامنے یہ منہج بیان کیا کہ کس سے علم لیا جائے گا اور کس سے نہیں. دوسری بات یہ بیان کی جائے گی کہ جس سے لیا جائے گا ان کی فضیلت کیا ہے. اور تیسری بات یہ کل ہم نے یہ ضمن عرض کی کہ اگر جس سے لینا چاہیے اس سے ہم نہیں لیں گے تو ہو سکتا ہے کہ ہمارے تفہیم میں یا بالفاظ دیگر ہمارے فہم میں غلطی پائی جائے، یہ بات آپ سمجھیں. تو چلیے ہم درس کی ابتدا کرتے ہیں بغیر کسی تمہید کے. تو پہلی بات تو یہ یاد رکھے ساتھیوں کہ علم کا جو راستہ ہے وہ استقامت والا راستہ ہے، یعنی الاستمرار العمل الصالح. یعنی یوں سمجھے جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی تھی، اللہم انی اعوذ بک، اللہم انی اعوذ بک الحور بعد الکور. ما ہی المعنی الحور بعد الکور؟ وقال المنجد المراد به الاستمرار العمل الصالح، یعنی انسان نیک اعمال کرتا ہے. مثال کے طور پر آپ دیکھیں رمضان کا مہینہ آپ لے لیں، انسان نیک اعمال کرتا ہے، سحری کرتا ہے، روزے رکھتا ہے، لیکن فوری طور پر جیسے ہی عید کا دن آتا ہے یا عید ہی کے دن سے آپ سوچیں تو وہ اس کے نیک اعمال میں تھوڑی کمی آ جاتی ہے. یعنی انسان شوق کے ساتھ، جذبے کے ساتھ نیک اعمال کرتا ہے لیکن فوری طور پر کمی آ جاتی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز سے پناہ مانگی. تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ طلبا کا بھی ایک مزاج ہوتا ہے کہ بسا اوقات اللہ رب العزت ان کو اچھے ساتھیوں سے نوازتا ہے، اللہ رب العزت ان کو عظیم مکتبات سے نوازتا ہے، اہل علم کی صحبت براہ راست ان کو حاصل ہوتی ہے تو وہ مسلسل علم حاصل کرتے ہیں. لیکن بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان ہے، ظاہر سی بات ہے انسان کے مختلف جذبات ہوتے ہیں، کبھی وہ پریشان ہو جاتا ہے، کبھی وہ آزمائش میں مبتلا ہو جاتا ہے. تو کیا ہوتا ہے ساتھیوں،
वो इल्म के रास्ते से हट जाता है। तो इल्म जो है वो इस्तेकामत मांगता है, यानी आपको मुस्तकिल इल्म हासिल करना है। तो ये बात मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि ये काम आप ही को करना पड़ेगा, यानी हर रोज तो हम आपको मिसालें या वाकयात नहीं बता सकते। तो इल्म हासिल करने के लिए इस्तेकामत बहुत जरूरी है। इंसान जो इल्म हासिल करता है वो वक्तन फौवक्तन, हसबे वाकई, हसबे जरूरत, यानी हर रोज उसे इल्म हासिल करना है। क्यों साथियों? बाज़ अहल इल्म, जहां तक मुझे याद आ रहा है, मोहम्मद इब्ने शिहाब अज़ज़ुहरी या गालिबन इमाम ज़मख़शरी, वो कहते हैं कि जो इल्म एक दिन में हासिल किया जाएगा वो एक ही दिन में जाया हो जाएगा। यानी क्या माना, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि रोम इज नॉट बिल्ट इन अ डे, आप लोग मशहूर ये मुहावरा है। बहरहाल उस मुहावरे से अदबी अख्तलाफ किया जा सकता है, लेकिन तो मकसद क्या है कि आलिम एक दिन में नहीं बनता, तालिबे इल्म भी एक दिन में नहीं बनता, मुस्तकिल उसे मेहनत करनी पड़ती है। सुभान अल्लाह, बाद से हमें बात याद आई, इमाम ज़ाहबी रहमहुल्लाह असीर आलम नुबला के अंदर लिखते हैं कि एक मशहूर ताबी है सैदुना ज़ादान रहमतुल्लाह अलैह, आपने कई सारे सहाबा से इल्म हासिल किया, मिसाल के तौर पर सैदना उमर बिन खत्ताब है, सैदना अली है, सैदना सलमान अल फारसी है, अब्दुल्ला इब्ने मसूद है, और भी दीगर सहाबा से आपने इल्म हासिल किया। आपके मुताबिक आता है कि मुगन्नी, यानी आप जो है म्यूजिशियन थे, म्यूजिशियन से मुराद आलात मौसीकी के माहिर थे। आप अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको बे इंतहा खूबसूरत या पुरकशिश आवाज से, पुरकशिश सौत से नवाजा था, जिसके जरिए से आप यानी नबीज यानी शराब भी पिया करते थे और शराब पीकर तंबूरा गालिबन वो बजाया करते थे, और यानी एक महफिल जो है वो बनाते थे। मर्रा इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अब्दुल्लाह इब्ने मसूद का वहां से गुजर हुआ। अगर आप तफसील से पढ़ना चाहे तो इमाम ज़हबी की किताब उठाकर देखें, तो उस वक्त अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आपसे मुखातब होकर एक बात कही, वो बात काबिले गौर है साथियों। आपने कहा मा हसन बी हाज़ा सौत लौ काना बी क़िराती किताबिल्लाह, कि आपकी आवाज तो बहुत खूबसूरत है, लेकिन काश ये आवाज आप अल्लाह रब्बुल इज्जत के कुरान पढ़ने में लगाते, काश इस आवाज से आप कुरान मजीद की तिलावत करते। सुभान अल्लाह, यानी आप गौर करें, इब्ने हज़म गालिबन लिखते हैं कि ताकत तो शेर के पास भी है, रफ्तार तो चीते के पास भी है, जहानत तो जो है बाज जानवरों के पास भी है, लेकिन जहानत से मुराद इंसानी जहानत नहीं, यानी यूं समझे आप थोड़ी सी अकल, लेकिन अगर वो सलाहियतें अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए, दीन के लिए वक्फ नहीं होती, तो आपकी सलाहियतों में और बहीमतुल अनाम जानवरों की सलाहियतों में फर्क ही क्या है। तो इंसान को ये बात समझना चाहिए कि हमारी जो पूरी सलाहियतें हैं वो अल्लाह रब्बुल इज्जत के दीन की तफहीम, उसकी नशरो इशाअत में लगे, ये बहुत बड़ी सआदत की बात। तो सैयदना ज़ादान की बात मैं कर रहा था, तो जब फौरी उन्होंने ये बात सुनी तो आपकी आंख में आंसू आ गए और आपने रोना शुरू कर दिया, और अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु के गले लग गए और कहा कि मैं आपके हाथ पे तौबा करता हूँ। और सुभान अल्लाह, आपने उसके बाद इतना इल्म हासिल किया क्या आप जानकर ताज्जुब करेंगे कि बसा औकात खुद इमाम ज़हबी सीर अल नुबला के अंदर लिखते हैं कि जब ज़ादान रहमहुल्ला को भूख होती तो आसमान से जो है रोटी के टुकड़े बरसना शुरू हो जाते, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत उनसे मोहब्बत करता था यकीनन इंशाअल्लाह। तो बताने का मकसद ये है साथियों कि जो ज़िमनन मैंने बात अर्ज की, दो बातें मैं आपको बताना चाहूंगा। पहली चीज, उसी को उसी नफ से मैं अपने आप को और आपको ये बात नसीहत करना चाहूंगा कि इंसान गामजन रहे इल्म के रास्ते पर, और काबिले मुबारकबाद है आप लोग जो मुस्तकिल आ रहे हैं, क्योंकि साथियों ये आसान काम नहीं, मैं जानता हूँ। दूसरी चीज साथियों, ये इल्म हासिल करने के लिए मेहनत लगती है, और उस पर आपको यूं समझे आप, ये आप अपनी सलाहियतें इल्म हासिल करने में लगाए, और यकीन माने ये इल्म ही के जरिए से अल्लाह रब्बुल इज्जत दुनिया और आखिरत की सआदतों से आपको नवाजेगा। ठीक है, चलिए हम कल का जो हमारा मौजू था उसी को हम आगे लेकर बढ़ते हैं। जो असल हमारा मौजू था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने और तावील के क्या नताइज होते हैं। चलिए, इमाम अहमद इब्ने हम्बल रहमहुल्ला, और ये आप शेख अहमद शाकिर मुस्नद अहमद के मुतअद्दिद तहकीकात की है उलमा ने, जैसे शेख अहमद शाकिर रहमहुल्ला ने और शेख शुएबुल अरनाउत रहमहुल्ला का जो एक मकतबा था और उनकी एक जो जमात थी जिन्होंने तहकीक कर कर काफी सारी किताबें छापी। इन उलमा के बारे में पढ़ें आप, खासकर शेख अहमद शाकिर रहमहुल्ला के मुतालिक। मुझे अभी भी याद है कि जब मैंने शेख अबुल कलीम मफ़ज़ल हसन फैज़ी हफ़िज़हुल्लाह को उलमा के मुतालिक सवालात किए थे एक मजलिस के अंदर, तो आपने शेख अहमद शाकिर रहमहुल्लाह की तारीफ फरमाई कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको फ़िक़्हुल हदीस से नवाजा, यानी यानी जो हदीस के अंदर जो तफक्कुह है शेख अहमद शाकिर के बाद, फिर कहते हैं खुद शेख के अल्लामा अल्बानी रहमहुल्लाह के पास, अल्लामा अल्बानी रहमहुल्लाह के पास वो फ़न है। बहरहाल शेख अहमद शाकिर रहमहुल्ला ने इसकी जब तकरीज की तो कहा कि इसकी सनद सही है, हदीस को इमाम अहमद इब्ने हम्बल रहमहुल्ला ने अपनी मुस्नद के अंदर नकल किया। कहते हैं अमर इब्ने शुएब रहमहुल्ला,
अपने दादा से, यानी अपने दादा से वो रिवायत करते हैं, यानी अपने बाप से, और वह बाप अपने दादा से। अब्दुल्लाह इब्ने अम्र इब्ने आस, अब्दुल्लाह इब्ने अम्र इब्ने आस रजी अल्लाह तआला अन्हु मारूफ सहाबी है। और यहाँ पर एक बात याद रखें, अब्दुल्लाह इब्ने अम्र इब्ने आस के पास कसीर रिवायतें हैं, और उसकी वजह क्या है कि अब्दुल्लाह इब्ने अम्र इब्ने आस लिखते थे। तो इससे ये बात पता चली कि नोट्स आप लोग बनाए, बल्कि सुभान अल्लाह मुझे बात याद आ गई, इमाम ज़हबी रहमहुल्लाह सीरतुन नबला के अंदर लिखते हैं, सईद इब्न जुबैर रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि जब अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला के पास हम आते थे तो अल्लाहु अकबर कहते हैं कि हम नोट्स लाते थे, यानी सफ़ा जिसे वरक कहते हैं लिखते थे, नोट्स खत्म हो जाते थे, हत्ता कि अब्दुल्लाह इब्न अब्बास का कहना खत्म नहीं होता था और हम अपने हथेली पर भी जो है उन मसाइल को लिख कर जाते थे, अल्लाहु अकबर। यानी इतनी कसीर तादाद में एक एक मजलिस में, यानी आप समझे, वर्क खत्म हो जाते थे और हम जो है अपने हाथ पे मसाइल को लिख कर जाते थे। तो अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस रजी अल्लाह कहते हैं कि मैं और मेरे भाई ऐसी मजलिस में बैठे हुए थे, उमर नैम, यानी जो हमें सुर्ख ऊंटनियों से भी ज्यादा पसंद थी, यानी दौलत से भी ज्यादा हमें वो मजालिस पसंद थी। क्या माना, ये किन की मजालिस है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजालिस और सहाबा की। कहते हैं कि जब हम वहां पर बैठे हुए थे तो हमने देखा कि बास की बार सहाबा, यानी जो सहाबा में आला मकाम रखते हैं, तो वो वहां पर बैठे हुए थे, और हमने देखा कि एक आयत के मुताबिक वो बहस व मुबाहसा कर रहे थे या मुनाजरा कर रहे थे कुरान मजीद की एक आयत को लेकर। कौन? सहाबा आपस में। तो उस वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुतगय्यर हो गया, यानी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम, यानी जिसको वह गुल है लब है नाजुक, उनके हजारों झड़ते हैं फूल जिनसे, गुलाब ढूंढे गुलशन में बाबुल, ये देख गुलशन गुलाब में है। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा इतना हसीन था, जिसके मुतालिक सदरा हसान कहते हैं, वाहसना मिन कलम तरखत तुआइनी वा अजमला मिन कलम तलिद निसाउ खुलिक्त मुबर्रा मिन कुल्ली ऐबिन कअन्नका कद खुलिक्त कमा तशाउ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुतगय्यर हो गया, यानी लाल हो गया गुस्से से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज हो गए और कहा कि खामोश हो जाओ, तुमसे पहले लोग इसीलिए बर्बाद हो गए क्योंकि उन्होंने अंबिया से इख्तलाफ किया, यानी किताब के बाद हिस्सों को लेकर उन्होंने बहस की, तो जब ये बहस की उस वजह से वो गुमराह हो गए। कुरान को इसलिए नाजिल नहीं किया गया कि उसके बाद हिस्सों पर ईमान लाया जाए, मैं मफहूम आपको बता रहा हूँ, और बाद हिस्सों से इनकार किया जाए, नहीं। कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसीहत की कि एक काम करो, और वो काम क्या है कि जो कुछ समझ में है उस पर अमल करो, और जो समझ में नहीं आता, गौर करें इस जुमले पर, जो समझ में नहीं आता, जो तुम्हें मालूम नहीं है, जिसकी तुम्हें तफहीम नहीं है, जिसके तफसीर का इल्म तुम्हारे पास नहीं है, तो उनकी तरफ रुजू करो जिनके पास इल्म है। यानी किन से मुराद? जो अहले इल्म है। सुभान अल्लाह, इमाम अहमद इब्ने हंबल रहमहुल्लाह की 6वीं जिल्द आप उठाकर देखें, इस हदीस को इमाम अहमद इब्ने हंबल रहमहुल्लाह ने नकल किया। तो साथियों, इस हदीस से ये बात पता चली कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा कि जब समझ में ना आए तो किसके तरफ रुजू किया जाए? अहले इल्म के तरफ रुजू किया जाए। और अगर आप देखें, मैं एक आपको और एक रिवायत बयान करता हूं, और इसको भी आप गौर से समझे, और इस रिवायत को भी इमाम अहमद इब्ने हंबल रहमहुल्लाह ने मुस्नद के अंदर नकल किया, आप गौर से सुने। कहते हैं, मैं अरबी में इसको आपको पढ़कर समझाता हूं ताकि एक एक जुमले पर आप गौर करें। समय तो अभी सईद अल खुदरी खुदरी खुदरीयन यकूलु कुन्ना जुलूसन ननतज़िरु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फखरज अलैना मिन बअज़ि बुयूत निसाईही क़ाल फक़ुन्ना माहु फअनक़द अदना लहु फतख़ल्लफ़ अलैहा अलीयुन यक़सिफुहा फमज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वमज़ैना माहु सुम्मा खामा यंतज़िरुहु व कुन्ना माहु फकाला इन्ना मिनकुम मन युकातिलु अला इन्ना मिनकुम मन युकातिलु अला तावीली हादल कुरआन कमा कतलतु अला तंजीलिही कमा कतलतु अला तंजीलिही फअस्तशरफना। गौर करें, क्या? फअस्तशरफना वफीना अबू बकरिन व उमरु फकाला ला वलाकिन्नहु कातिफुन्नाल قال فجينا نبشره قال وكأنه قد سمعه كما قال النبي صلى الله عليه وسلم। इस रिवायत को इमाम अहमद इब्ने हंबल रहमहुल्लाह ने अपने मुस्नद के अंदर नकल किया। अब ये रिवायत का एक एक लफ्ज आप समझे, और यहाँ पर यह भी बात बयान कर दूं कि सिर्फ इमाम अहमद इब्ने हंबल ने, उसके बाद इमाम तहावी रहमहुल्लाह ने भी मुश्किलुल आसार के अंदर इसको नकल किया, और दीगर अहले इल्म ने भी इसको नकल किया, और शेख शाबर आर्राउत रहमहुल्लाह ने इसको सही करार दिया। कहते हैं अबू सैद खुदरी रजी अल्लाह तआला, हम एक दफा इंतजार में बैठे हुए थे। किसके इंतजार में? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतजार में।
और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अजवाज की यानी अपने अहलिया में से किसी अहलिया के घर से बाहर निकले, नाम उसमें जिक्र नहीं है। तो हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चलते पड़े, नहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हम चल रहे थे। तो उस वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जूता टूट गया, तो सैदना अली रजी अल्लाह तआला वापस रुके और उसकी आप यानी उसको आपने सही किया, दुरुस्त किया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलने लगे और हम भी चलने लगे। एक मकाम पर वो रुके सैदना अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के लिए और कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि तुम में से कोई एक ऐसा शख्स है कि जिसकी कौम कुरान की गलत तावील करेगी और लड़ेगी, जैसा कुरान नादिल होने पर मुशरिकी ने मक्का ने मुझसे लड़ा, कुरान के मानी और मफाहिम को लेकर तुम में से किसी एक की कौम लड़ेगी। तो सैदना अबू ज़र खुदरी कहते हैं कि हम देखने लगे हैं हमारे दरमियान सैदना अबू बकर है, सैदना उमर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा नहीं, जो मेरे जूते को दुरुस्त कर रहा है उसकी कौम उससे लड़ेगी। यानी क्या माना साथी, यानी उसके दौर में या उसके वक्त में क्या माना? माना ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और फिर सैदना अबू सैद खुदरी कहते हैं कि हमने ये बात सैदना अली को इसकी बशारत दी। बहरहाल इसका माना क्या है साथियों, इसका माना ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले से ही पेशन गोई की थी और ये दलाइले नबुवत में से है। अब यहाँ पर एक इल्मी नुक्ता मैं आपको बताऊं जो मैंने मेरे मशायख से समझी है। हमारे मशायख ने बड़ी अजीब बात कही कि कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहीं भी खुदा के वजूद के लिए दलील नहीं दी। यानी क्या माना, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कोई एक भी आयत ऐसी पेश नहीं की जो इस पर दलालत करती हो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत का वजूद है या बाअल्फाज दीगर अल्लाह रब्बुल इज्जत के वजूद को साबित करती हो। अब जरा गौर से समझें, यानी अगर मैं इंग्लिश में समझाऊं, देर इज नो आया इन द कुरान विच एक्सप्लिसिटली स्टेट और विच एक्सप्लिसिटली मेंशंस और विच एक्सप्लिसिटली प्रूव द एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड और द एग्जिस्टेंस ऑफ ए क्रिएटर और एग्जिस्टेंस ऑफ समवन हु इज कंट्रोलिंग द अफेयर्स ऑफ द एंटायर यूनिवर्स। यानी कोई भी ऐसी आयत नहीं, लेकिन पूरी आयतें ऐसी है कि इस बात पर है कि क्या माना कि अल्लाह रब्बुल इज्जत एक है। यानी थोड़ी सी ये बहस यूं समझे आप फलसफियाना हो सकती है, लेकिन मैं आपको एक मिसाल से समझाता हूं। यहां पर एक दरवाजा है मेरे दाहिने तरफ, हो सकता है आपके पास भी एक दरवाजा हो, उस दरवाजे को आप लोग देखें मेरी बात समझ में आएगी। कोई दरवाजे को खटखटा रहा है, इस बात में तो कोई शक नहीं कि दरवाजे के पीछे कोई खड़ा है, लेकिन इस बात में अख्तलाफ है कि कितने लोग दरवाजे के पीछे खड़े। इस वजह से कुरान मजीद ने इस बात को साबित करने की कोशिश नहीं की कि खुदा है, लेकिन इस बात को साबित करने की कोशिश की है कि खुदा है और वो वाहिदे माबूदे बरहक अल्लाह रब्बुल इज्जत। यहां पर बात को समझे उसी तरीके से कि अफिल्लाह शक, इस बात में कोई शक नहीं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है, अल्लाह रब्बुल इज्जत का वजूद क्या है, सुभान अल्लाह, यानी एक जाहिल ही उसका इनकार कर सकता है। लेकिन सवाल यहां पर ये, मैं आपको दूसरी बात बयान कर रहा हूं, मुहद्दिसीन को भी आप उठाकर देखें, गौर से समझे मेरी बात को, आप उठाकर देखेंगे कि दलाइल यानी रुबूबियत के दलाइल पर या उलूहियत की दलाइल पर किताबें, यानी उलूहियत तो मैं नहीं कहूंगा, वजूद इलाही के ऊपर मुस्तकिल किताबें नहीं लिखी गई। क्यों साथियों? क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत के वजूद का इनकार करना ये तो जहालत है। ये अलग बात है, आज बाद मगरबी ममालिक हो सकता है कि हम मौजू से थोड़ा हट रहे हो, लेकिन ये एक अहम मसला है। बाज आज अपने आप को मुफक्किरीन कहलाने वाले या अपने आप को जहीन कहलाने वाले अपने आप को अकलमंद समझते हैं खुदा का इनकार करना, हालांकि खुदा का इनकार करना गोया अपने वजूद के इनकार करने के मुतरादिफ। बहरहाल वो अलग चीज है। मुहद्दिसीन ने किस पर किताबें लिखी? दलाइल नबूवत पे, चाहे वो इमाम बयाकी हो, इमाम अबुल अस्फहानी हो, इमाम किफाजी हो, इमाम सहारी हो, इन्होंने किस पर किताबें लिखी? दलाइल नबुवत पे। गौर से समझे ये बात, मुहद्दिसीन ने पूरी बहस इस पर लगाई कि ये साबित कर दिया जाए कि ये मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमन नबीन है और अल्लाह के रसूल है। क्यों साथियों? अगर मुखबिर की सदाकत और मुखबिर की अमानत और मुखबिर की सच्चाई और मुखबिर यानी खबर देने वाला उस की जहानत और फतानत उसको इसको बाशऊर साबित कर दिया जाए, यानी उसको अदालत में यह साबित कर दिया जाए कि यह शख्स जो खबर देने वाला है यह सादिक है, यह सच्चा है अपने दावे में, तो ये बात खुद बहुत माननी पड़ेगी कि मुखबिर की खबर भी सच्ची है। यानी क्या माना, तहकीक इस बात पर उन्होंने की या दलाइल इस बात पर दिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी है। इसी वजह से आप देखें
दलालुन नबुवा की किताब आप उठाकर देखिए, 12-12 जिल्दों में, 10-10 जिल्दों में, 9-9 जिल्दों में किताबें हैं। और दलालुन नबुवा का एक अहम बाब होता है, और वो बाब क्या? पेशनगोई। क्यों? जाहिर सी बात है, मुस्तकबिल में क्या होने वाला है सिवाय अल्लाह के कौन जानता है? और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है ये बात। ये बात इस बात की दलील है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी है, सुभान अल्लाह। इसी वजह से मुहद्दिसीन ने, गौर से समझे, मैं आपको एक फायदा बता रहा हूं, इस पर जोर लगाया कि ये बात साबित की जाए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी है। क्यों? अगर ये बात साबित कर दी जाए तो हर बात माननी ही पड़ेगी। क्यों? क्योंकि ये जब अल्लाह के रसूल है, वमा यंतिकुनिल हवा इन हुवा इल्ला वहीन युहा, तो वो अपनी तरफ से कुछ नहीं कहेंगे। सुभान अल्लाह। बात ये अर्ज कर रहा था, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशन गोई की कि तुम में से कुछ लोग तुम्हारा तुमसे मुकाबला करेंगे, खिताल करेंगे। और ऐसा ही हुआ। खवारिज ने, यानी खवारिज ने बाजब्ता नहरवान का दिन आप देखें लड़ा है किन लोगों से? सहाबा से उन्होंने लड़ा है। बल्कि आप, यानी मैं अब क्या बताऊं खवारिज के मुतालिक, अगर हम उनके मुतालिक बयान करना शुरू करें तो काफी वक्त लग जाएगा। बहरहाल, तो इससे एक नुक्ता तो हमें पता लग गया कि जो फसाद होगा उम्मत में, जो पहला फितना ही अगर हम मानकर चलें, तो खवारिज का जो फितना था वो किस बुनियाद पर था? तावील की बुनियाद पर, कुरान की गलत तफसीर की बुनियाद पर। और ये क्यों था? क्योंकि उन्होंने तफसीर सहाबा से नहीं ली। मैं एक दिलचस्प वाकया आपको बताता हूँ, और आप इस वाकये पर गौर करें। इस वाकये को इमाम बयहकी रहमतुल्लाहि अलैह ने सुनन कुबरा के अंदर नकल किया। कहते हैं कि जब आप जानते हैं कि इनल हुक्म इल्ला लिल्लाह, सूरह यूसुफ की आयत उन्होंने पढ़ी, खवारिज ने कहा कि सिवाय अल्लाह के किसी का हुक्म नहीं चलेगा, ठीक है। और सैयदना अली रजी अल्लाह तआला ने क्या कहा? कहा कि कलिमतु हक़्किन उरिदा बिहिल बातिल, कि तुम्हारी बात तो सही है लेकिन तुम्हारा जो इरादा है वो दुरुस्त नहीं, वो खबीस है। इब्न हजर अस्कलानी फतुल बारी में भी इस वाक़े को नकल करते हैं। वाक़या गौर से समझे, खवारिज उनके पास आए और कहा कि ए अली, यानी वो अमीरुल मोमिनीन नहीं कहते थे, इनको खलीफा नहीं मानते थे, हुक्म तो सिर्फ अल्लाह का है, तो तुम्हारा हुक्म कैसा चलेगा? अब गौर से समझे बात। सैयदना अली रजी अल्लाह तआला उन्होंने कुरान को लाया, मुसहफ को, और लाकर सैयदना अली रजी अल्लाह तआला उन्होंने क्या कहा? गौर से सुने। कहा अय्युहल मुसहफु हद्दिस नासा, कहा मुसहफ को सामने रखा और कहा कि ए मुसहफ यानी मुसहफ ही था वो सामने, तुम बात करो लोगों से, हद्दिस नासा, लोगों से कलाम करो। तो उस वक्त उन्होंने क्या कहा खवारिज ने, कि ये तो कोई आदमी नहीं, ये तो कोई शख्स नहीं, ये तो क्या है, स्याही है और कागज है, हम तो इसकी बात कर रहे हैं जो इसमें लिखा गया है। तो उस वक्त सैयदना अली रजी अल्लाह तआला ने क्या कहा, किताबुल्लाही बैनी व बैन हाउलाई यकूलुल्लाहु फी इमराति रजुलिन, यानी बहरहाल इला आखिरी, बहरहाल एक लंबी इबारत है, मैं उसका तर्जुमा आपको समझा देता हूँ। कहते हैं कि कुरान हमारे और तुम्हारे दरमियान है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मर्द और औरत के मुतालिक कहा कि दोनों के दरमियान अगर इख्तलाफ हो जाए तो बीच में एक हाकिम होगा, जैसे सूरह नुसा की आयत नंबर 35 है। तो कहा कि जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हाकिम बनाया है एक आदमी को, किसका इख्तलाफ हो जाए, किसका इख्तलाफ हो जाए, नहीं एक मर्द और औरत का, कहा कि तीसरे को हाकिम बनाओ, तो फिर एक मर्द और इख्तलाफ से बढ़कर ये इख्तलाफ बहुत बड़ा है कि उम्मत मोहम्मदिया में हो जाए। और जो इख्तलाफ हुआ था, यानी सैदना अली रजी अल्लाह और सैदना माविया रजी अल्लाह के दरमियान, तो जब हाकिम कैसे, यानी सुभान अल्लाह, यानी आपने कहा इमाम सैदना अली रजी अल्लाह की फकाहत आप देखें, आप क्या समझाना चाह रहे थे कि देखो कुरान खुद अपने आप से उसकी तफसीर नहीं करता, तफसीर के लिए कौन चाहिए? सहाबा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसको तफसीर बतलाई, जैसा हमने कल बताया था, सहाबा को। तो इंसान खुद कुरान उसके सामने, तो यहां पर एक बात समझे, आपके पास हजारों किताबें होंगी, लाखों की तादाद में आपके पास लेक्चर्स होंगे, लेकिन समझने के लिए जो फिरासत चाहिए, जो जहानत चाहिए, जो तफक्को चाहिए, वो किसके पास है? अल्लाह रब्बुल इज्जत किसको देता है? जैसा मैंने कहा, अहले इल्म को। सुभान अल्लाह। यानी बल्कि आप जानकर ताज्जुब करेंगे, एक हदीस है जिसको इमाम इमाम हाकिम रहमहुल्ला ने मुसनद के अंदर नकल किया। कहते हैं अखबरना अबू जाफर मोहम्मद इब्ने मोहम्मद अल बगदादी बिन नेसाबुर हद्दसना यहया इब्ने उस्मान इब्ने सालह सहमी हद्दसना नुएम इब्ने हम्माद। सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, नुएम इब्ने हम्माद। देखिए आप जब सनद को पढ़ें तो एक एक आलिम की सीरत आप पढ़ने की, नुएम इब्ने हम्माद रहमहुल्ला के मुताल्लिक
अगर वक्त आधा घंटा ज्यादा भी हो जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन मैं समझता हूं कि नोइम ने हम्माद रहमहुल्ला का वाक्य आपको जरूर सुनना चाहिए। नोइम ने हम्माद रहमहुल्ला कूफा में थे और वो फिक्र के माहिर, यानी फिक्र बहुत गहराई से समझ रहे हैं, और ये वाकया उनकी एक किताब है, किताबुल फितन, नोइम ने हम्माद रहमहुल्ला की। उस फितन के मुकदमे को आप पढ़े, यानी जो उसकी उसके मुकदमे को आप पढ़े, तो उसमें मुहाकिक ने नोइम ने हम्माद रहमहुल्ला की सीरत बयान की है। नोइम ने हम्माद रहमहुल्ला कहते हैं कि यानी एक आंख आपकी जा चुकी थी, आवर, यानी एक आंख से वो नाबीना थे नोइम ने हम्माद रहमहुल्ला, और इमाम बुखारी रहमहुल्ला के उस्ताद थे। तो ख्वाब में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और कहा कि क्या बात है नुएम, फिक्र तो पढ़ रहे हो लेकिन हमारी हदीस क्यों नहीं पढ़ रहे हो? आप जहमी थे, बाद में आप अहले सुन्नत में आए और जहमियों के रद्द में 16 से जायद किताबें आपने लिखी नुएम ने हम्माद रहमहुल्ला, और आपको अहले बिदात ने जकड़ दिया खल्क कुरान के मसले में। तो सुभान अल्लाह, आप जान करता अजुब करेंगे, नुएम ने हम्माद, वक्त का मुहद्दिस, फकी, इमाम बुखारी का उस्ताद, ताज्जुब करेंगे आप कि आपकी जनाजे की नमाज भी पढ़ा ही नहीं गई, बगैर जनाजा पढ़ाए हुए जो मुसलमानों का इमाम था, वक्त का मुहद्दिस था, अहले बिदत ने वैसे ही दफना दिया। तो आपको आपको जब पूछा गया, यानी एक मोमिन जब ये पढ़े तो उसकी आंख के आंख नर्म हो जाने चाहिए कि आपकी आखिरी ख्वाहिश क्या है, तो उन्होंने हम्माद रहमहुल्ला ने कहा कि मुझे इन्हीं जंजीरों में जो है दफना दो, ताकि कयामत के दिन मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत से कह सकूं कि मैं तेरे कलाम के लिए जो है जकड़ा गया था और इसी जकड़ में मैं मर गया, मैं चाहता हूं कि तू मेरे इस अमल को देखकर मुझे जन्नत में दाखिल कर दे। यानी सुभान अल्लाह, बहरहाल मैं मफहूम बता रहा हूं आपको, तो वैसे ही उनको दफना दिया गया नुएम ने हम्माद को। बहरहाल हद्दसना नुएम ने हम्माद इन हद्दसना ईसा इब्ने यूनुस अन हरीर इब्ने उस्मान अन अब्दुल रहमान इब्ने जुबैर इब्ने नुफैर। कितने बड़े इमाम हैं अब्दुल रहमान इब्ने जुबैर इब्ने नुफैर, बहरहाल वक्त नहीं है। अन अभी ही अन औफ इब्ने मालिक अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال تفترق امتي على بضع و70 فرقة اعظمها فتنة على امتي قوم يعكسون الامور برايهم فيحلون الحرام ويحرمون الحلال او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم। इस हदीस को इमाम हाकिम रहमतुल्लाहि अलैह ने अपनी मुस्तदरक के अंदर नकल किया है, और हदीस के रावी कौन है? औफ बिन मालिक अल अजदई। अगर आप इसको ढूंढना चाहें तो फजाइल सहाबा इसमें ढूंढे आप, इमाम हाकिम की 6वीं जिल्द की सफा नंबर है 484, इसके अंदर ये हदीस है। तो सुभान अल्लाह, बात ये अर्ज कर रहा था, औफ बिन मालिक अल अजदई रजी अल्लाह तआला कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरी उम्मत 70 और उससे भी ज्यादा, आप जानते हैं बाद रिवायत में 73, उतने फिरकों में बटेगी, और उसमें सबसे सख्त तरीन, सबसे बड़ा फितना जो मेरी उम्मत में होगा, ये वो लोग होंगे जो अपनी राय को दीन में दाखिल करेंगे, यानी अपनी अकल को, अपने इज्तिहादात को, अपनी तफहीम को, या अपने, यूं समझे आप, अपने दिमाग को जो है किसके अंदर डालेंगे, दीन के मामलात में, दीन के उमूर में। हत्ता के ये हो जाएगा कि वो हलाल को हराम कहेंगे और हराम को हलाल कहेंगे। सुभान अल्लाह, और आप पूछेंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है, उठाकर देखें, बहुत मारूफ जाहिल है हैदराबाद का, मारूफ जाहिल है, बहुत बड़ा जाहिल, अलीम खान फलकी, उसने हाल ही में किताब लिखी कि इंश्योरेंस हलाल है। और भी ऐसे कई सारे जाहिल हैं, लेकिन बस बात आप लोगों को समझाने के लिए कह रहा हूं, यानी ऐसी चीज, और भी बहुत सारे लोग जाने, किसी ने सूद को हलाल, बास तो ऐसे उठे हैं जिन्होंने म्यूजिक को भी हलाल कह दिया। तो बताने का मकसद ये है कि ऐसे लोगों ने जिन्होंने दीन के अंदर अपने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशन गोई की कि ऐसे लोग क्या हैं, सुभान अल्लाह, ये बहुत बड़ा फितना है, अल्लाहु अकबर, यानी राय को दाखिल करना साथी। अब इन बातों से ये बात पता चली कि इल्म कैसे उठाया जाएगा, सुभान अल्लाह, यानी इल्म का उठाने का मतलब ये नहीं कि किताबें उठाई जाएंगी, इल्म का उठाने का मतलब ये है कि इल्म उठा लिया जाएगा। यही वजह है एक हदीस जिसको मुतादिद मुहदिसे ने नकल किया, अबू दरदा रजी अल्लाह तआला से, कि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे और अचानक आपने अपनी नजरें आसमान पर गाड़ दी, यानी आसमान की तरफ आप देखने लगे, फिर फरमाया बस ऐसा वक्त आ गया है कि जिसमें लोगों के सीनों से इल्म उचक लिया जाएगा, यानी इल्म को उठा लिया जाएगा, यानी यूं समझे आप छीन लिया जाएगा। तो उस वक्त
यहां तक कि लोगों के पास कुछ भी इल्म नहीं होगा। ज़ियाद इब्ने लबीद अंसारी रजी अल्लाह कहते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इल्म हमसे किस तरह छीन लिया जाएगा, जबकि हम कुरान पढ़ते होंगे। अल्लाह की कसम, हम जरूर उसे पढ़ेंगे और हम जरूर अपनी औरतों को उसे पढ़ाएंगे और अपने बच्चों को सिखाएंगे। यानी ये बात किसने कही? ज़ियाद रजी अल्लाह तआला। तो उस वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? सकिलत का उम्मुका या ज़ियाद, इन कुंतुला أعدك من فقهاء أهل المدينة هذه التوراة والإنجيل عند اليهود والنصارى عند اليهود والنصارى فماذا تغني؟ कि ऐ ज़ियाद, जो तुम कह रहे हो, यानी सुबहान अल्लाह, यानी आपने पहले तो क्या कहा, झिड़की दी, यानी उसका माना अगर आप समझना चाहें तो शेख सालेह अल फौज़ान कहते हैं, तंबी, यानी आप सब नाराज हो गए और आपने उसको समझाने की कि तुम्हारी माँ तुम्हें गुम पाए, ये उसका माना है अगर हम समझें। आपने क्या कहा? और आपने फरमाया, ऐ ज़ियाद, तुम्हारी माँ तुम्हें खो दे, यानी गुम पाए, मैं तो तुम्हें अहले मदीना के फुकहा में शुमार करता था, यानी फकीह मैं तुम्हें समझता था। ये तौरात और इंजील भी तो यहूद और नसारा के पास थी, तो कि ये इनके क्या काम आई? यानी क्या माना साथियों, यानी महज किताब होना काफी नहीं, उलमा की इंसान को सख्त जरूरत है। अल्लाह अकबर। बाद से बात मुझे याद आ गई, अबू दरदा रजी अल्लाह तआला कहते हैं, इमाम नुएम रहमतुल्लाह हिलियतुल औलिया के अंदर नकल करते हैं, सदना अबू दरदा रजी अल्लाह यही कहते हैं, तअल्लम क़ब्ल अन युरफ़ अल इल्म इन्ना रफ़ अल इल्म ज़हाबुल उलमा औ कमा क़ाल अबू दरदा, कि इल्म हासिल करो इससे क़ब्ल कि इल्म उठा लिया जाए। और इल्म कैसे उठाया जाएगा? उलमा की वफ़ात के जरिए से। और अहले इल्म की फजीलत के लिए आप ये बात समझे क्यों साथियों, यहाँ पर एक वाकया इमाम जुर्री रहमहुल्लाह ने अखलाकुल उलमा में नकल किया है। अखलाकुल उलमा इमाम जुर्री की एक किताब है, उसके अंदर उन्होंने एक वाकया नकल किया है। मैं वाकया तो वो नहीं बता सकता क्योंकि वाकया बड़ा ही तवील है, लेकिन वाकये को एक इख्तसार के साथ मैं बयान करूंगा। सैदना अब्दुल्ला इबन अब्बास के तलबा बैठे हुए थे, जैसा इक्रिमा है, ताऊस है, सैद इबन जुबैर इबन मुसैब, बहरहाल तलबा बास सलामिदा बैठे हुए थे इनमें से स्टूडेंट्स। तो एक शख्स आया और तहारत का मसला उन्होंने पूछा, ठीक है? तो इन्होंने कहा कि हाँ, आपको जो है गुसुल करना चाहिए, वजू बना गुसुल करना चाहिए, गुसुल आपके ऊपर वाजिब है। बहरहाल एक मसला था। तो अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बाज उलमा, जैसे इमाम सकावी है, इमाम सुयूती है, उन्होंने कहा कि ये हदीस है, यानी ये जो अब इबारत मैं आपके सामने पढ़ रहा हूँ, लेकिन दक्तुर नासिर बिन अब्दुल लतीफ ने उसके पूरे तुरुक जमा किए और यही फैसला किया कि यह हदीस साबित नहीं है। बाद उलमा ने ये अलबत्ता कहा है कि एक मौकूफ रिवायत है। क्या माना है? कि एक सहाबी का कौल है। क्या कौल है वो मैं आपको बताऊंगा। तो उस वक्त अब्दुल्ला इब्ने अब्बास ने यह कौल पढ़ा और कहा कि हाँ, वाकई में ये बात है, उस पर गुसल वाजिब नहीं होता। उसको बुलाया और बात सवालत किए कि क्या ये भी कैफियत हो रही है, ये भी कैफियत हो रही है। तो उन्होंने कहा कि नहीं, तो लिहाजा तुम पे गुसल वाजिब नहीं, वजू तुम्हारे लिए काफी है। बहरहाल तो उस वक्त अब्दुल्ला इब्ने अब्बास ने एक बात कही है पूरे मौके में, इसको इमाम जुर्री जो पढ़ना चाहे, इमाम जुर्री की अखलाकुल उलमा उठाकर देख ले, उसका उर्दू में भी तर्जुमा हो चुका है। तो क्या कहा अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला, कहा कि फकीहुन वाहिदुन अशद्द अल शैतानी मिन अल्फ आबिद, कि एक फकी, एक आलिम, वो शैतान के ऊपर 1,000 आबिदों से भी ज्यादा सख्त। सुभान अल्लाह, यानी गौर करें, 1,000 आबिदों से भी ज्यादा वो सख्त। अल्लाह अकबर। यानी 1,000 आबिद एक तरफ, एक आलिम एक तरफ। क्यों साथ? आबिद को आप आसानी से गुमराह कर पाएंगे। खवारिज क्या थे साथियों? ये दलील से मैं आपको अर्ज कर रहा हूं। मोहम्मद इब्ने सीरीन रहमहुल्ला को आप उठाकर देखें, वो कहते हैं कि अहले सुन्नत इल्म के पीछे दौड़ते हैं, उलमा के पीछे दौड़ते हैं, खवारिज इबादत इबादत, हत्ता कि वो गुमराह हो गए। मैं आपको एक वाकया अर्ज करूंगा और आप दिल के कानों से इस वाकये को सुने। ये कोई किस्सा कहानी नहीं, मुझे याद आ गई बात, मैं नोट में लिखकर नहीं लाया था। इस वाकये को इमाम ने कसीर रहमहुल्ला अलबिदाया व निहाया में नकल करते हैं, कहते हैं, और देख डॉक्टर अबू अम्मार ने इस वाकये को नकल किया है और कहा कि इसकी सनद सही है। वो कहते हैं कि खब्बाब अब्दुल्ला इब्ने खब्बाब इब्ने आराद, अगर मुझसे नाम में गलती नहीं हो रही है, अब्दुल्ला इब्ने खब्बाब इब्ने आराद ये सहाबी का नाम है, वो कहते हैं अब्दुल्ला इब्ने खब्बाब इब्ने आराद रजी अल्लाह तआला अन्हु कि वो जा रहे थे अपनी बीवी के साथ, सुभान अल्लाह, यानी और उनकी बीवी हमल से थी साथी, और सुने। इसीलिए मैंने कहा कि आप अपने दिल के कानों से इस वाकये को सुने। तो लाया गया, अब खवारिज थे, मुसलमानों के दुश्मन थे, उनके बीवी के हमल को काट कर फेंक दिया गया, हत्ता के बच्चे को भी कत्ल कर दिया गया। अल्लाहु अकबर।
तो जब कत्ल कर रहे थे, रिवायत के अंदर आता है एक खिंजीर का खून या फिर खिंजीर का खून गिरा या उन्होंने खिंजीर को कत्ल करा, बहरहाल मुझे अभी वाक्य याद नहीं है, तो उसके मुताबिक वो परेशान होने लगी, अरे खिंजीर को तकलीफ हो गई या खिंजीर का खून हम पर गिरा है। आप देखें कि किस किस तरीके से वो गुमराह हो गए, यानी खिंजीर के खून की तो उनकी परवाह है लेकिन एक सहाबी के खून की परवाह नहीं, एक औरत जो हमल से उनके खून की परवाह नहीं। तशद्दुद दीन तसाहुल का नाम है, आसानी का नाम है। सख्त फतवा तो कोई भी दे सकता है जैसे अहले इल्म का, वो कमाल नहीं, आसान यानी लोगों की जिंदगी आसान करना, ये फिका का मकसद। और आप कहें शेख ये तो 1400 साल पहले, नहीं जुहैमान का वाकया उठा कर देख लें, आप में से कितने लोग, शायद मुझे पता नहीं, मैं ये देख नहीं पा रहा हूँ असल, मुझे जूम मैं यूज करता नहीं और जूम की आदत हमें है नहीं, मुझे पता नहीं कि आप में से कितने लोगों को मेरी बात समझ में आ रही है। जुहैमान का वाकया आप उठा कर देखें, 1970 की बात है या 1975 की बात है गालिबन, जिसने जुहैमान को आप उठाकर देखें और जुहैमान किनका शागिर्द था वो भी पढ़कर देखें, मैं रिकॉर्ड में ये बात नहीं कहना चाहूंगा, पढ़कर देखें कि जुहैमान किन किन, यानी अब यूं समझे आप कहाँ कहाँ वो पढ़ा था और कहाँ कहाँ वो सीखा था। जुहैमान को देखें आप कि उसने मक्का पर हमला किया अपने आप को मेहदी समझकर। तशद्दुद यानी इल्म की कमी, तफक्कुह की कमी, अहले इल्म से दूरी, ये इंसान को गुमराह कर देती। तो बात दूसरी तरफ आ गई, मैं बात ये अर्थ कर रहा था कि इस वजह से अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला ने क्या कहा कि एक आलिम 1000 शैतान, यानी एक आलिम जो है जितना शैतान का मुका, क्यों साथी उसकी वजह क्या है, ये है फोन। और मैं अगर इस पर ये रख दूं तो आपको फोन नहीं दिख रहा है, आपको क्या दिख रहा है, एक खूबसूरत सा कपड़ा दिख रहा है, इसे कहते हैं तलबीस। तलबीस का क्या माना, मुज़य्यन, यानी शैतान बुराई को बिदात को मुज़य्यन करता है। अब कई सारी बिदातें हैं जो हमारे अंदर दाखिल हो गई और हम उसको इबादत समझते, मिसाल के तौर पर मैं चंद आपकी बिदत, एक बिदत मैं आपको नकल करूंगा, बल्कि उसको बिदत मैंने नहीं, बाद उलमा ने कही, आप अहले हदीस के मसाजिद में देखें, अगर लड़के मेरी बात सुन रहे वो समझेंगे, खुतबा कोई और देगा नमाज कोई और पढ़ाएगा, ये आम है। और भी बहुत सारी बिदतें हैं, मैं अब उस जाना नहीं चाहता क्योंकि हो सकता है फिर उस पर ज्यादा सवाल आ जाए कि ये हमको तो पता नहीं, क्या जिंदगी भर हम बिदत करते रहे, जाहिर सी बात है उसमें मैं जाना नहीं चाहता। बात ये अर्थ कर रहा हूँ कि आलिम शैतान बिदात को मुजयन करता है, शिर्क को मुजयन करता है, गुनाह को मुजयन करता है, आप समझ रहे हैं मेरी बात, और उसको समझ नहीं पाता। मिसाल के तौर पर देखें आप, एक खातून है, आप घर पे देखते हैं, बेटा आप खाना खा लीजिए वरना बूढ़ा आएगा और बूढ़ा आपको पकड़ कर ले जाएगा, ये क्या है, शिर्क सिखा रहे हैं आप। एक छोटे से बच्चे के दिल में गैरुल्लाह का खौफ बिठाना, ये शिर्क नहीं तो और क्या है, आप बताइए मुझे। मोमिन के दिल में सिर्फ किसका डर होना चाहिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत का। आप उस छोटे से बच्चे के दिल में गैरुल्लाह का डर बिठा रहे हैं कि वो आएगा तुम्हें पकड़ कर ले जाएगा, यानी वो तुम्हें नुकसान देने पर कादिर है। सुभान अल्लाह, ये मैं नहीं कह रहा हूं, आप शेख मोहम्मद इब्ने मत्तली का मुहावरा उठा कर देखें। बताना मकसद ये है कि आबिद 1000 आबिद एक तरफ है, शैतान उनको आसानी से गुमराह करेगा, लेकिन एक आलिम एक तरफ है, वो आलिम जो है शैतान पर काबिज रहेगा। सुभान अल्लाह, यानी आप देखें तो इस वजह से शैतान उलमा से सख्त नफरत करता है, पता ये चला अहले इल्म से, और अहले इल्म से मुराद अभी मेरी बहस नहीं हुई है, मैं तफसील से इंशाल्लाह बहस करूंगा कि आलिम कौन है। परसों किसी लड़की ने सवाल किया था, मैं भूल गया कि हम दर्स देते हैं शेख, तो हमें डांटा जाता है कि आप कहाँ पढ़े हैं फलां पढ़े, तफसील से मैं आपको बताऊंगा कि आलिम कहते किसको हैं, ये भी बहुत जानना जरूरी है। बहरहाल बात यह अर्ज कर रहा था मेरे बात यह अर्ज कर रहा था मैं कि आलिम की फजीलत क्या है। बहरहाल यही वजह है यही वजह है अब्दुल्लाह इब्न मसूद ने क्या कहा, इमाम अजुर्री नकल करते हैं अपने तलामिजा से, वो फरमाते हैं क्या तुम्हें इसका इल्म है कि इस्लाम में फितूर कैसे वाकई होगा, कलामजा ने कहा नहीं, फरमाया जैसे जानवर का मोटापा रफ्ता रफ्ता घटता रहता है, यानी जानवर जब घटता है तो रफ्ता रफ्ता घटता रहता है, जैसे कपड़ा मुसलसल इस्तेमाल से घसता रहता है और जैसे दिरहम हाथों में अलटते पलटते घस जाते हैं, कहीं दो आलिम होते हैं एक की वफात हो जाती है तो वहां का आधा इल्म रुख्सत हो जाता है और फिर दूसरा इंतकाल कर जाता है तो सारा ही इल्म रुख्सत हो जाता है। सुभान अल्लाह, यानी यानी बताना मकसद क्या है अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला का, कि इनको गनीमत जानो कि जैसा ही वो मर जाएंगे इल्म हासिल करना तुम्हारे लिए मुश्किल हो जाएगा। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला कहते हैं कि इमाम अबू काबूस कहते हैं कि मैं अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला के साथ बैठा हुआ था, इमाम दारमी रहमहुल्लाह अपनी सुनन के अंदर इसको नकल करते हैं, कहते हैं हल तदरून मा ज़हबुल इल्म,
ذهب العلم, क्या तुम जानते हो कि इल्म कैसे चले जाएगा? कहुल अल्लाह, मैं नहीं जाता. कहा ذهب العلم यानी उलमा की वफात की वजह से वो इल्म क्या है चला जाएगा. सुभान अल्लाह, यानी किसने कही ये बात, कौन कह रहे हैं ये बात? अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु. अब यहाँ पर देखें साथियों, मैं बाज असलाफ के कौल आपको नकल करूंगा समझाने के लिए कि आलिम बात को कैसे समझता है और हम कैसे समझते हैं. एक दिलचस्प वाकया इमाम मुफ्ली रहमहुल्लाह ने आदाब शरिया के अंदर नकल किया, गौर से सुने. इमाम सिंधी रहमहुल्लाह कहते हैं कि एक शख्स आया और आकर इमाम अहमद बिन हम्बल को उसने पूछा कि मेरे वालिद ने मुझे मेरी बीवी को तलाक देने का हुक्म दिया है. गौर से समझे क्या कहा उसने, कि मेरे वालिद ने मेरी बीवी को तलाक देने का हुक्म दिया. किसको पूछ रहा है ये सवाल? इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह को. इमाम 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 ने मुफ्ली रहमहुल्लाह आदाब शरिया की पहली जिल्द में इस वाकये को नकल करता. तो इमाम ने हम्बल रहमहुल्लाह ने क्या कहा कि उसे तलाक मत दो. तो फौरन उस शख्स ने कहा, क्या सैदना उमर रजी अल्लाह तआला उन्होंने अपने बेटे अब्दुल्ला से नहीं कहा तलाक देने के लिए? दलील, अब ये शख्स दलील दे रहा है, जाहिर सी बात है. अब इसे दलील ही पता थी तो इमाम ने हम्बल को सवाल इसने क्यों किया. बहरहाल, तो उस वक्त सुबह अल्लाह इमाम ने हम्बल कहते हैं, क्या तुम्हारे वालिद, क्या तुम्हारा बाप सैदना उमर जैसा है रजी अल्लाह तआला? यानी क्या माना कि आपके वालिद सैदना उमर जैसे नहीं है? बात को समझे, यानी अगरचा तुम कह रहे हो कि सैदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने ये बात कही है, तो मैं तुमसे ये पूछ रहा हूँ, क्या तुम्हारे वालिद के पास वो तफक्खो, वो इल्म है जो इल्म सैदना उमर रजी अल्लाह तआला के पास था, जो तुम वो फतवा अपने ऊपर मुंतबक कर रहे हो या अपने ऊपर अप्लाई कर रहे हो? समझ रहे हैं बात? तो बात को गौर से समझे कि आलिम का जो समझने का जाविया होता है वो अलग होता है. यही वजह है इमाम सुफियान इब्न उयना रहमहुल्लाह कहते हैं, अन सुफियान इब्न उयना قال ايوب السختياني رحمه الله اكثر الناس على الفتيا اكثر الناس على الفتيا اقلهم علما باختلاف العلماء وامسك الناس عن الفتيا اعلمهم باختلاف العلماء. इब्न अब्दुल बर रहमहुल्लाह जामे बयानुल फजलिह के अंदर नकल करते हैं कि अबू अय्यूब सख्तियानी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि सबसे जुर्रतमंद लोग, यानी यूं समझे बेवकूफ लोग, वो है जिनके पास अहले इल्म का इख्तलाफ के मालूमात नहीं है कि एक मसले में अहले इल्म के क्यों इख्तलाफ हुआ है, इख्तलाफ की नौयत क्या है, दोनों के पास नुसूस क्या है, राजे क्या है, मरजू क्या है, किसके दलाइल कवी है, किसके दलाइल कवी नहीं है, किसने किस आयत से कैसे इस्तेलाल या इस्तेमाल किया. लेकिन वो उन्हें पता नहीं, एक बस उन्हें ये पता है माई वे और हाई वे, एक मसला पता है, एक शेख से एक मसला सुना है. तो कहते हैं कि वो सबसे जुर्रतमंद लोग हैं कि दीन में बात कर रहे हैं, फतवा दे रहे हैं और पता ही नहीं अहले इल्म के अख्तलाफ का. और सबसे मोतदिल लोग वो है, यानी अकलमंद लोग वो है जो फतवा देते हैं, और फतवा जब देते हैं उनके पास बहुत ज्यादा इल्म होता है. किस चीज का? उलमा के इख्तलाफ का. और ये उलमा के इख्तलाफ का इल्म किसको होता है? जाहिर सी बात अहले इल्म को होता है. क्यों साथियों? फतवा देना कोई मामूली चीज नहीं. वजह है, इमाम शाफी रहमहुल्लाह कहते हैं कि काजी अबू यूसुफ रहमहुल्लाह ने फरमाया कि हमारे मशायख, काजी अबू यूसुफ, यानी उनके मशायख कौन? अबू हनीफा रहमहुल्लाह, उसके बाद हम्माद इब्ने सुलेमान, इब्राहिम, कहते हैं कि वो वाजे तौर पर किसी चीज को हलाल कहना, हराम कहना नापसंद करते थे, हत्ता कि उन्हें कुरान मजीद में या नुसूस सरीहा ना मिल जाए, वो डरते थे. क्यों? क्योंकि अगर हम किसी चीज को हलाल कह रहे हैं और बाद में वो हराम निकले, तो जाहिर सी बात है ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का तसर्रुफ है, किसी चीज को हलाल और हराम करार देना. इब्राहिम नकी रहमहुल्लाह कहते हैं कि अगर सलफ किसी चीज से मना करते या रोकने की कोशिश करते, बस इतना कहते हैं कि ये चीज नापसंदीदा है, इस चीज के अंदर इतना ही कहते. अगर कहना चाहते कि हराम है तो क्या कहते? ये कहते कि ये चीज नापसंदीदा. अगर कहना चाहते कि चीज जायज है तो ये कहते इसके अंदर कोई यानी यूं समझे नुकसान नहीं है. लेकिन वो वजाहतन या फिर वाजे तौर पर नहीं कहते कि हलाल है या हराम है. क्यों? डरते थे. जैसा आप उठाकर देखें इमाम शाफी रहमहुल्लाह की किताब अल-उम, उसके अंदर उन्होंने ये इक्तबास नकल किया. बहरहाल, बात ये अर्ज कर रहा था कि पूरी खुलासा क्यों साथियों, यहाँ पर एक बात को गौर करें आप. दूसरी बात भी मैं, दो बात, दो अकवाल रखना चाहूंगा जो जरूरी है, उसके बाद मैं और एक बात रखना चाहूंगा. अल इमाम इब्न अबी दुनिया रहमहुल्लाह ने किताब लिखी अल अक्ल वल फजल, अल अक्ल वल फजल, ये किताब हर एक को पढ़नी चाहिए. मुझे याद है कि कमोबेश 8 साल पहले मैंने ये किताब देखी थी, अल अक्ल वल फज़ल. इतनी सुभान अल्लाह, इतनी लतीफ किताब है कि हर तालिबे इल्म को पढ़नी चाहिए. अब बहरहाल, क्योंकि 7:25 हो रहे हैं, वक्त है नहीं, यानी वरना और तफसील से मैं आपको पढ़ाता, मैं समझाना तो चाहता हूँ लेकिन वक्त नहीं है, क्या करें, चलिए आगे बढ़ते हैं.
अगर मैं मौजू से हट जाऊं तो फिर सिकंदर भाई का मेल आ जाएगा कि आप ये क्यों पढ़ा रहे हैं। बहरहाल बात यह अर्ज कर रहा था कि इब्ने अबी दुनिया रहमहुल्ला कहते हैं कि हसन बसीर रहमहुल्ला फरमाते हैं, गौर से सुनते हैं, मन लम यकुल लहु अखलुन यसूसहु यसूसहु लम यंतकी लम लम यंतफी लम यंतफी बिकसरत रिवायत الرجال, यानी कमा खाल हसन कहते हैं कि जो अक्ल से फैसले नहीं करता। अब गौर से समझिए कि अक्ल से मुराद कौन सी अक्ल है। जो अक्ल से फैसले नहीं करता, यानी जिसके पास तेज अक्ल नहीं, जहानत नहीं, फतानत नहीं, तो अगरचा उसके पास कसिल लम यंतफियु या लम यंतफी, यानी उसको फायदा नहीं होगा किस चीज से, कसीर तादाद में जो रिवायत है वो रिवायत से उसको फायदा नहीं होगा। अब सुभान अल्लाह साथियों, यहां पर एक बात आपको समझ में आनी चाहिए कि अहले इल्म के पास कैसी अक्ल होती, ये गौर करें, ये बात आपको समझ में आएगी। मैं दोहरा देता हूँ, क्या कहा कि जिसके पास अक्ल नहीं, यानी जिसके पास अक्ल से जो फैसला लेने की कुव्वत नहीं रखता, कसीर तादाद में अगर चाहे उसके पास रिवायतें हो, इंफॉर्मेशन हो, लेकिन वो उससे फायदा नहीं उठा सकता। मैं दूसरा कौल आपके सामने रखकर उसकी शरह रखूंगा ताकि बात समझने में आसानी हो। और दूसरे कौल को, जैसा मैंने परसों बयान किया था, अबू हय्यान अल अंदलुसी रहमहुल्ला के मुताल्लिक, जिन्होंने अल बहरुल मुहित लिखी, उसके अंदर वो कहते हैं, वकाल अनजर कशी काला मालिक इब्न अनस रहमहुल्ला तिसअतु अशार अल इल्म अल इस्तेहसान वकाल अल बाजी युमाल अल इस्तेहसान अल्लजी ज़हबा इलैही अस्हाब मालिक वल क़ौलु बी अक्वा दलीलैन। समझे बात को कि इमाम मालिक रहमहुल्ला का कौल नकल किया इमाम बुहैन अल अंदलुसी ने, क्या कहा कि इस्तेहसान ये है, इमाम बाजी के इस्तेहसान यूं समझे आप, 90% 90% नॉलेज इस्तेहसान है, इमाम मालिक कह रहे हैं, यानी 9 में से, यानी 9 हिस्से। क्यों साथियों, कहते हैं इमाम इस्तेहसान का माना क्या है, यहां पर कहते हैं कि दो दलाइल हो इंसान के पास, समझ रहे हैं, दो दलीलें हो, तो वो दो दलीलों में सबसे खवी दलील कौन सी है उसको वो समझे, समझना चाहिए कि उसके पास इल्म। इस तरह इब्न तैमिया ने कहा कि आलिम वो नहीं जो खैर और शर के दरमियान फर्क कर सके, आलिम वो है कि दो खैर में से अखियर क्या है, यानी दो नेकियों में सबसे बेहतर नेकी या सबसे अफजल नेकी कौन सी है, और दो शर में सबसे बदतर शर कौन सा है, उसका वो फैसला करें। मैं आपको ये एक मिसाल से समझाता हूँ, बात को गौर से समझें। क्या जनाजे की नमाज पढ़ना इबादत है? बिल्कुल इबादत है। अब आप देखिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ, बात गौर से समझिए, एक मिसाल दे रहा हूँ, ये मिसाल मैं नहीं, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी रहमहुल्लाह ने दी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से चले गए, तो सहाबा रिजवानुल्लाह ताल मजमाइन ने, यानी बैत हुई वहां पर, जानते हैं आप लोग ये वाकया मशहूर है, साद बिन उबादा, अल्लाह के रसूल सैदना अबू बकर सिद्दीक, फिर सैदना उमर इब्ने खत्ताब ने कहा कि अला इम्मतु मिन कुरैश, इमाम जो है कुरैश में से होगा, हम उमर सिद्दीक को इमाम बनाएंगे, तो पूरे सहाबा ने वहां पर बैत ली, खलीफा को मुकर्रर किया, और फिर उसके बाद जनाजे की नमाज पढ़ाई गई। अब यहाँ पर दो चीजें थी, एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जनाजा तजहीज तकफीन, और दूसरा उम्मत मुस्लिमा का खलीफा मुकर्रर करना। तो सहाबा ने पहले किसको तरजीह दी? खलीफे को। क्यों साथियों? क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी का मकसद यही था कि दावत दीन तबलीग इस्लाम गालिब हो, और इसके लिए जरूरी है कि मुसलमानों में इख्तलाफ ना हो, फौरी फैसला कर दिया जाए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खलीफा कौन बनने वाला है। लिहाजा पहले खलीफा किसको बनाया? पहले खलीफा का इंतखाब किया और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तजहीज तकफीन की। समझे आप, फिक्र कोई मामूली चीज नहीं। मैंने इसीलिए पहले दिन से मैं आप लोगों को कह रहा हूं कि इल्म एबीसीडी का नाम नहीं है, हलाल और हराम का नाम नहीं है, गहराई का नाम। तो बात यह अर्ज कर रहा था, तो इस क्या बात पता चली कि अक्ल होनी चाहिए, गहराई होनी चाहिए। सुभान अल्लाह, बात से बात मुझे याद आ गई, और इंशाल्लाह मेरा इरादा है, मैंने इसको जिक्र भी किया है मैनेजमेंट से, कि अहादीस के अंदर गौर करें आप। अगर आज इमाम अबू हनीफा, इमाम मालिक, और मैं नहीं कह रहा हूँ, अहले इल्म में ये बात कही है, जिंदा होते तो ऑक्सफर्ड और हार्वर्ड और स्टैनफोर्ड और कैम्ब्रिज के डीन्स और प्रोफेसर से देखिए, इतने जहीन लोग हैं। या अबा उमेर मा फालन नुगैर, या अबा उमेर मा फालन नुगैर, बस इतना सा हदीस का, यानी यूँ समझे एक टुकड़ा है, ये एक हदीस है कि अब उमेर तुम्हारे नुगैर के साथ तुम्हारे परिंदे के साथ क्या हो। इब्ने गाजी अल मिकनासी को उठा कर देखे, इब्न अल कास अशाफी को उठा कर देखे, इब्न अबुल फजल को उठा कर देखे, तीन मुहदिसीन का मैं हवाला दे रहा हूं,
जब मैंने अपने मशायख से सुनी ये बात, सुभान अल्लाह, मैं आपको कहना चाहूं, मैंने भी यही समझा कि ऐसा कैसे हो सकता, लेकिन वल्लाही मैंने ये किताब पढ़ी है और ये किताब मैंने भेजी भी है कई सारे लोगों को। ये किताब अरबी में मौजूद है, बदकिस्मती से उर्दू में नहीं है। मैंने पढ़ी है किताब, देखिए सिर्फ एक हदीस से, या अबा उमर माफलन नगर, इतने आप लोग जानते हैं, सदरा अनस के एक भाई थे, उनका एक परिंदा मर गया, वो गम में बैठ के थे, तो अल्लाह के रसूल ने क्या कहा, या अबा उमर माफलन नगर, अब उमर तुम्हारे नगर के साथ क्या हुआ। सिर्फ इस एक हदीस से अहले इल्म ने 100 से ज़ायद मसले साबित किए हैं, 100 से ज़ायद, 100 से ज़ायद मसले। सिर्फ तो सोचें कि अल्लाह ने कैसी अक्ल से उनको नवाजा होगा कि एक हदीस से। इमाम राजी रहमहुल्लाह मफातिहुल गैब में लिखते हैं, और मैंने पढ़ा है, सुना था, सुनने के बाद पढ़ने का शौक हुआ कि ऐसा कैसा, कहते हैं कि औज़ बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम से मैं 10,000 मसले साबित कर सकता हूँ। अल्लाह अकबर। और उठाकर देखिए, उन्होंने साबित करने की कोशिश भी की है। अब वो उसमें कामयाब हुए हैं या नहीं हुए हैं वो एक अलग बहस है, लेकिन पूरी कोशिश की है साबित करने की, 10,000 मसले सिर्फ औज़ बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम से। अल्लाह अकबर। यानी बात समझाने का मकसद ये है साथियों कि जो इल्म की दुनिया है, यानी उसके अंदर काफी गहराई है, यानी इंसान यानी सोच भी नहीं सकता उतनी गहराई अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इल्म के अंदर रखी है। अब हम देखते हैं, तो मैंने इख्तसार के साथ आपके सामने ये जिक्र किया कि कैसे जो है, यूं समझे आप, क्या कहते हैं साथियों, तावील की वजह से नुकसान होता है। बहरहाल बातें बहुत सारी है, मैं एक बात आपके साथ, बातें बहुत सारी है, मैं एक बात आपके सामने रखना चाहूंगा, और हो सकता है कि थोड़ा सा वक्त इसमें बढ़ जाए, लेकिन आप लोग मेरी बात को गौर से सुने। इस वाकये को, या जो मैं अब बात आप लोगों को कहने जा रहा हूं, इसको एक आलिम दीन गुजरे हैं 6वीं सदी के, 535 हिजरी में आपका इंतकाल हुआ है, और उनका नाम है अबुल कासिम इस्माइल अल अजबहानी। ये असल में जो अशर मुबशरा में से एक सहाबी थे, तलहा इब्न उबैदुल्लाह रजी अल्लाह तआला अन्हु, उनके आप जो है औलाद में से थे। कौन? इमाम इस्माइल रहमहुल्लाह, इमाम अबुल कासिम इस्माइल अजबहानी रहमहुल्लाह। इनकी सीरत आप जरूर पढ़ें, क्यों, उलमा ने यहाँ तक कहा है कि बगदाद में इमाम इब्ने हम्बल के बाद सबसे ज्यादा बड़ा आलिम जो दाखिल हुआ है वो यही है। कौन? अबुल कासिम इस्माइल अलसबहानी। क़िवामुस सुन्ना का लक़ब इनको दिया गया, बल्कि आप सीरालमन नुबला को उठाकर देखें, 20वें जुज को आप उठाकर देखें, उसमें इमाम ज़हबी रहमहुल्ला कहते हैं अल इमाम अल्लामा हाफिज़ शेखुल इस्लाम, यानी ऐसे अलकाब से उनको याद किया गया। किसको? इमाम अबुल कासिम इस्माइल अजबहानी रहमहुल्ला। यहाँ तक आपको बात समझ में आई? इमाम अबुल कासिम अल अजबहानी रहमहुल्ला की एक किताब है, अल हुज्जा फी बयान अल महज्जा, ये अकीदे की किताब, अल हुज्जा फी बयान अल महज्जा, शेख रबी, शेख अल हुज्जा फी बयान अल महज्जा फी शरह तौहीद व मज़ाहिब अहले सुन्ना, शेख मोहम्मद इब्ने रबी इब्ने हादी इब्ने उमर अल मदखली, मारूफ इमाम है शेख रबी मदखली, आप लोग जानते हैं, इंटरनेट की दुनिया पर भी काफी मारूफ है, उनकी तहकीक से ये किताब छपी है। उसके अंदर आपने एक बड़ी लतीफ बात कही, किसने? अबुल कासिम, शेख अबुल कासिम रहमहुल्ला ने, कहते हैं अपनी किताब के अंदर कि बाद उलमा से हमने सुना, वो कह रहे हैं, अब इसको आप समझें, कहते हैं कि गुमराहियां 7 फिरकों की वजह से पहली, बुनियादी तौर पर वो कहते हैं, बयान करते हैं कि पहले यानी जिन्होंने अल्लाह की जात के अंदर गुमराही अख्तियार की, यानी अल्लाह के जात के मुतालिक वो गुमराह हो गए। दूसरा फी सिफात अल्लाह, एक तो है जात अल्लाह, अल्लाह की जात, फी सिफा अल्लाह की, फी सिफात ही अल्लाह के सिफात में। तीसरे अफआल ही अल्लाह के अफआल में, वईद अल्लाह वाद व वईद में। पांचवा ईमान में, छठवा कुरान, और सातवा इमामत में। अब यहां तक समझे, मैं दोहरा देता हूं ताकि आप बात को समझें, वरना आप लेक्चर सुनकर दोबारा गौर कर सकते हैं। जो अल्लाह की जात के मुतालिक गुमराह हो गए, सिफात के मुतालिक, अफआल के मुतालिक, वादो वहीद के मुतालिक, ईमान के मुतालिक, कुरान के मुतालिक, और इमामत के मुतालिक, कैसे? कहते हैं तशबिया, जो मुशबिया, मुशबिया क्या थी? तशबी देते थे, अल्लाह की आंखें तो ऐसी है, अल्लाह का चेहरा है तो ऐसा है, तशबी, तमसीलें बयान करना। हालांकि हम अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए मिसालें बयान नहीं करते, अहले सुन्नत वल जमात अल्लाह के लिए कोई मिसालें बयान नहीं करता, तो तशबिया किसके मुतालिक? अल्लाह की जात के मुतालिक वो गुमराह हो गए, मिसालें देना उन्होंने शुरू कर दी। जहमिया, उन्होंने अल्लाह के अस्मा व सिफात का इनकार कर दिया। कदरिया, तकदीर का इनकार कर दिया। खवारिज, खयाम, यानी ये खवारिज ने वादो वईद का इनकार कर दिया, अल्लाह ने वादा किया है कि वो माफ करेगा शिर्क के अलावा हर गुनाह को, लेकिन खवारिज ने उसका इनकार कर दिया, कहा कि नहीं,
जो गुनहगार, जो कबीरा गुनाह का मुर्तकिब होगा वो काफिर हो जाएगा। मुर्जिया वो ईमान के मुताबिक गुमराह हो गए, उन्होंने कहा कि ईमान ना बढ़ता है ना घटता है और अमल ईमान में दाखिल नहीं। मौतदिला कुरान को उन्होंने मखलूक कह दिया, कुरान के मुताबिक वो गुमराह हो गए। और राफिजिया उन्होंने कहा कि उनके इमाम मासूम है, इमामत को लेकर वो गुमराह हो गए। आप समझे यहां तक बात, अब गौर करें। और इमाम अजबहानी ने समझाया कि देखो तशबिया किसको लेकर गुमराह हो गए, अल्लाह को ले, अल्लाह की जात को लेकर मिसालें बयान करना शुरू कर दी। जहमिया उन्होंने अल्लाह के अस्माव सिफात का इनकार ही कर दिया। कदरिया ने यह कहा कि खैर शर अल्लाह की तरफ से नहीं है, नौज बिल्लाह मिन दालिक। खवारिज ने यह कहा कि कबीरा गुनाह करने से इंसान काफिर हो जाता है। मुर्जिया ने कहा कि अमल ईमान के अंदर दाखिल नहीं और ना ईमान बढ़ता है ना घटता है। हत्ता कि उन्होंने यहाँ तक कहा ईमान अबू बकर व आदम व इब्लीस वाहिद, उनकी अबू बकर आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और इब्लीस का ईमान एक जैसा है, नौज बिल्लाह मिन ज़ालिक। आप अहवाल उठाकर देखना चाहे तो इमाम अब्दुल्लाह इब्ने अहमद इब्ने हम्बल रहमहुल्लाह की किताब किताबु सुन्ना उठाकर देखें। राफिजा उन्होंने क्या, उन्होंने तो राफिजा बल्कि शिया के तो इतने अकायद है कि हम बयान भी नहीं कर सकते, सुभान अल्लाह। फिर आगे चलकर एक प्यारी बात कहते हैं जो आपके और मेरे लिए एक बशारत है, कहते हैं वल फिरकतु नाजिया, कि फिरका नाजिया क्या है, अहले सुन्नत वल जमात व असहाबुल हदीस वह सवादुल आजम। यही वो लोग हैं जो फिरका नाजिया असहाबुल हदीस क्यों कहते हैं, वो दलील इस बात की दलील है कि अहले सुन्नत वल जमात अल्लाह रब्बुल इज्जत कहते हैं कि वो अल्लाह रब्बुल इज्जत के दीन पर मुतमस्सिक है, यानी उसको पकथामे हुए हैं और अल्लाह रब्बुल इज्जत के दीन को वैसे ही मानते हैं जैसे दीन नाजिल हुआ है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया है। फिर आगे कहते हैं और वो कहते हैं कि अल्लाह वाहिद है, उसके लिए कोई मिसाल नहीं, कोई तमसील नहीं। और फिर कहते हैं कि वो अल्लाह रब्बुल इज्जत के अस्मा व सिफात में किसी को शरीक नहीं करते, सुभान अल्लाह। यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत के अस्मा व सिफात में दीन में ना तावील करते हैं, ना तहरीफ करते हैं, ना तशबीह से काम लेते हैं, ना तमसील से काम लेते हैं, ना कैफियतें बयान करते हैं, सुभान अल्लाह। यानी ये वस्फ है किसका, अहले सुन्ना वल जमा का। अब इस बात से ये बात पता चली, आखिरी 3 मिनट रह गए, इस बात से ये बात वाजह हो गई साथियों के सुभान अल्लाह, यानी जो गुमराही हुई है वो किस वजह से, तावील की वजह से। तावील से मुराद क्या, यानी गलत समझा दीन को, जैसे दीन को समझना चाहिए वैसे नहीं समझा, इस वजह से क्या हो गया, यानी लोग गुमराह हो गए। तो ये साथियों मुख्तसर सी बातें थी, 2 मिनट रह चुके हैं, लेकिन मैं ये 2 मिनट को भी लेना चाहूंगा क्योंकि वक्त हमारे लिए बड़ा ही समझे फायदेमंद है। आप यूं समझे कि आज के दर्स में हमने 2-3 बातें जो बुनियादी तौर पर समझनी थी वो हमने समझी। पहली चीज साथियों कि तावील दीन के अंदर राय दाखिल होने से कितना नुकसान होता है, और इसकी पेशन गोई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी और कहा था कि ये दीन के अंदर लोग राय को दाखिल करेंगे, अपनी अक्ल को दाखिल करेंगे, लिहाजा तुम उलमा को मजबूती से थामो और उलमा के मरने से पहले वो इल्म हासिल करो। ये पहली नसीहत आपने दरस। दूसरी नसीहत, और आपने देखा वैसे ही हुआ, जितने भी फिरके आए हैं किसी ने अल्लाह रब्बुल इज्जत के जात के मुताबिक ठोकर खाई, वहां पर किसी ने सिफात के मुताबिक ठोकर खाई, देखें आप यानी ठोकर खाई ऐसी वजह से वो गुमराह हुए हैं। अगर वो उलमा के साथ होते, और आप देखें हर वक्त हर जगह उलमा ने उनका रद्द किया। मैं आपको ये भी बताता हूं, खवारिज का फितना उठा, मुनाजरा किया किसने, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह, अभी मैंने मुनाजरा बयान किया सैयदना अली रजी अल्लाह तआला का, उलमा वहां पर मौजूद थे, उलमा अहले सुन्ना, रद्द किया उन लोगों का। मुशब्बिहा का फिरका निकला, रद्द किया अहले इल्म, इमाम मालिक रहमहुल्ला ने रद्द किया। उसी तरीके से आप उस दौर में अगर अकायद की किताबें उठाकर देखें, इमाम अहमद इब्ने हम्बल रहमहुल्ला ने, मुतजिला का मारूफ इमाम इब्ने हम्बल ने रद्द किया, हुक्मरान बदल गया, लेकिन अहमद इब्ने हम्बल रहमहुल्ला क्या कहा कि कुरान कलामुल्ला है मखलूक नहीं है। राफिजा का फितना उठा, शेखुल इस्लाम ने तैमिया रहमहुल्ला ने और उससे पहले इब्ने हजम ने, दीगर उलमा ने मुस्तकिल रवाफिज के खिलाफ किताबें लिखी। आज भी आप उठाकर देखें, मैं आपको मिसाल समझाने के लिए अर्ज कर रहा हूं, अब्दुल्ला चकड़ालवी का फितना उठा, मुनकिरे हदीस का, उलमा ने मुस्तकिल उसका रद्द किया, चाहे वो शेखुल इस्लाम सनाउल्लाह अमृतसरी रहमहुल्ला हो या उसी तरीके से अल्लामा इब्राहिम मीर सियालकोटी रहमहुल्ला हो, दीगर उलमा ने मुस्तकिल उनका रद्द लिखा, चाहे उसके बाद जो क्या नाम था उसका, गुलाम अहमद परवेज तुलु इस्लाम, मुस्तकिल उसका रद्द लिखा अल्लामा गोंदालवी रहमहुल्ला ने। अब हत्ता के बाद लोग जब अपने आप को अहले सुन्नत कहते थे और उन्होंने बड़ी बड़ी तफसीरें लिखी और उन तफसीरों के अंदर सिर्फ 8 या 16 हदीसें हैं, उनका भी नाम मैं लेना नहीं चाहूंगा, उनका भी रद्द लिखा किसने, उलमा ने, मिसाल के तौर पर हाफिज सलाहुद्दीन यूसुफ रहमहुल्ला ने रद्द लिखा। उसी तरीके से अल्लाह अब्दुलरहमान मुबारकपुरी ने, अल्लाह अब्दुलरहमान गाजी उदेर मुबारकपुरी रहमहुल्ला ने रद्द लिखा। तो
बहरहाल उलमा हमेशा रद्द करते हुए आए। तो बताने का मकसद यह है कि फितने आएंगे तो हमें चाहिए कि हम उलमा को मजबूती से थामें। तो उम्मीद करता हूँ कि ये अल्लाह रब्बुल इज्जत से मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें इल्म हासिल करने की तौफीक अता फरमाए और ये दर्स हमारे लिए मुफीद बनाए। और इंशाअल्लाह हम कल तफसील से इंशाअल्लाह बाकी की बातें रखेंगे और कोशिश करेंगे कि कल इंशाअल्लाह और भी मबाहिस लाएं तावील के मुताबिक, खास करके तावील से क्या क्या खौफनाक नतज उम्मत पर मुरतब हुए हैं। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।